महादेव, आपका फोन आया है। हेलो महादेव जी, आप कहां पर हैं? आपको किसी ने दिल से याद किया है? कृपया करके अपना फोन उठा लीजिए महादेव जी, आपसे बात करना चाहता है कोई। मिस्टर महादेव, प्लीज पिक अप द कॉल। महादेव, आपका फोन का रिंग बहुत ही देर से बज रहा है। प्लीज महादेव जी, अपना फोन उठा लीजिए आप, वरना आपका फोन कट जाएगा महादेव जी।